नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे एलईडी टीवी, एलसीडी टीवी के रिपेयर के बारे में। यदि आपका भी एलसीडी या एलईडी टीवी ख़राब हो चुका है, चालू नहीं हो रहा है, तो कैसे रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पर एलसीडी टीवी है, इसमें पहले सप्लाई देकर चेक किया तो सप्लाई नहीं बता रहा था। खोल कर देखा तो इसका जो साउंड आईसी था, साउंड आईसी फटा हुआ था, उड़ा हुआ था। उसके बाद में यहाँ देखा तो 5 वोल्ट रेगुलेटर आईसी जो था वो भी उड़ा हुआ है। तो इसमें सप्लाई जाएगा कहाँ से। इंडिकेटर जो इसका एडाप्टर था, एडाप्टर भी पहले वाला जला हुआ था, उसी के वजह से हाई वोल्टेज आने के वजह से साउंड आईसी, यहाँ 5 वोल्ट रेगुलेटर आईसी उड़ा हुआ है। तो अभी जो मदरबोर्ड है डेड की स्थिति में है, चालू नहीं हो रहा है। तो चलिए सबसे पहले इसमें हम सप्लाई देकर चेक करके आप लोग को दिखा देते हैं। तो चलिए इसमें हम सप्लाई दे दिए हैं, देख रहे हैं एडाप्टर में लाइट आ चुका है यहाँ। लेकिन फिर भी क्या है कि इसका जो स्टैंड बाई लाइट है, यहाँ पर लाइट जलना चाहिए, स्टैंड बाई होना चाहिए, नहीं हो रहा है, चालू नहीं हो रहा है। तो आज इस बोर्ड को हम रिपेयर करके आप लोग को दिखाएंगे। यहाँ साउंड आईसी है, साउंड आईसी तो कोई लेना देना नहीं है, साउंड आईसी के लिए हम अलग से मॉड्यूल लगा सकते थे। लेकिन 5 वोल्ट रेगुलेटर आईसी भी ख़राब हो चुका है, उसके लिए यहाँ पर 5 वोल्ट सप्लाई मिलेगा तो भी टीवी जो है स्टैंड बाई में होगा, चालू होगा, लेकिन 5 वोल्ट नहीं मिल रहा है। तो चलिए हम मल्टीमीटर से चेक करके आप लोग को दिखाएंगे कि इसको कैसे रिपेयर करना है, कैसे ठीक करना है, वो हमको चेक करना है। तो यहाँ मल्टीमीटर को हम 20 वोल्ट डीसी के रेंज में रखे हैं। अब चलिए हम वोल्टेज को चेक करते हैं। यहाँ पर ब्लैक वाला लीड कहीं पर भी ग्राउंड पर रख लेंगे और रेड वाला से हम वोल्टेज चेक करेंगे। यहाँ पर 12 वोल्ट मिलना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर, तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर 12 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ फर्स्ट वाला पिन पर केवल 12 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है। उसके बाद दूसरा जो पिन है उस पर 5 वोल्ट सप्लाई नहीं मिल रहा है। उसके बाद तीसरा जो पिन है उस पर भी 5 वोल्ट सप्लाई हमको मिलना चाहिए। केवल यहाँ पर फर्स्ट वाला पिन पर 12 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है। जब 5 वोल्ट सप्लाई मिलेगा तब जाकर ये क्या करेगा, स्टैंड बाई मोड में काम करेगा। तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है, देख रहे हैं 12 वोल्ट और 5 वोल्ट। जब यहाँ पर 5 वोल्ट सप्लाई बनेगा तो बोर्ड ऑन होगा, लेकिन यहाँ पर 5 वोल्ट सप्लाई नहीं मिल रहा है। उसका कारण है कि यहाँ रेगुलेटर जो आईसी लगा हुआ था, आईसी भी जला हुआ है, देख रहे हैं यहाँ पर दिख रहा है। तो आईसी भी जला हुआ है। तो हम अलग से एक 5 वोल्ट सप्लाई के लिए एक मॉड्यूल लेंगे। ये मॉड्यूल आपको 12 वोल्ट इनपुट सप्लाई लेगा और आउटपुट सप्लाई 1.5 वोल्ट से लेकर 5 वोल्ट तक देगा। 3 एम्पियर का ये मॉड्यूल है। तो इस मॉड्यूल को हम इसमें सेट करेंगे। तो यहाँ से आउटपुट सप्लाई होगा और ऊपर में इनपुट सप्लाई होगा। तो इनपुट सप्लाई हम 12 वोल्ट इस पर देंगे, प्लस और माइनस का देख रहे हैं सिंबल दिया हुआ है। तो इसका 12 वोल्ट सप्लाई इस पर लेंगे। तो सप्लाई इस पर देने से पहले हम क्या करेंगे कि बोर्ड को पहले चेक कर लेंगे कि बोर्ड शॉर्ट है या नहीं है। तो शॉर्ट नहीं होना चाहिए। तो शॉर्ट चेक करने के लिए हम मल्टीमीटर को बजर के पॉइंट पर रख लेंगे और इस तरह से चेक कर लेंगे। बीप का आवाज़ नहीं आना चाहिए। 12 वोल्ट पर और 5 वोल्ट सप्लाई पर बीप का आवाज़ नहीं आना चाहिए। तो दोस्तों देख रहे हैं बीप का आवाज़ नहीं आ रहा है। तो ये जो बोर्ड है शॉर्ट नहीं है। तो इसमें क्या होता है कि कोई आईसी यदि शॉर्ट भी हो जाता है तो उसके वजह से वोल्टेज ड्रॉप हो जाता है, सप्लाई 5 वोल्ट नहीं मिल पाता है। तो अब इस पर सप्लाई हम दे सकते हैं 5 वोल्ट। तो सप्लाई 5 वोल्ट कहाँ देना है, 12 वोल्ट सप्लाई कहाँ से लेना है। तो यहाँ पर मैंने 3 वायर इस पर सोल्डिंग किए हैं। इधर माइनस वाला है ब्लैक, इधर प्लस है और ये जो है आउटपुट सप्लाई है। तो यहाँ इनपुट सप्लाई लेंगे। इनपुट सप्लाई हमको कहाँ से लेना है, यहाँ 12 वोल्ट सप्लाई जहाँ मिल रहा था, जहाँ भी 12 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है, तो वहाँ हम रेड वाला वायर ज्वाइंट कर देंगे, सोल्डिंग कर देंगे। यहाँ पर मान के चलिए 12 वोल्ट सप्लाई मिल रहा था, तो यहाँ पर हम रेड वाला जो वायर है सोल्डिंग कर लेंगे और ब्लैक वाला जो वायर है कहीं पर भी आप ग्राउंड पर सोल्डिंग कर लेंगे।
तो चलिए यहाँ ब्लैक वाला वायर को सोल्डिंग कर लिए। अब जो 5 वोल्ट सप्लाई है, 5 वोल्ट सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ आउटपुट पर हम रेड कलर का एक वायर सोल्डिंग किए हैं। और चलिए सबसे पहले हम 5 वोल्ट सप्लाई चेक कर लेते हैं। तो यहाँ 5 वोल्ट के लिए हम क्या करेंगे कि 5 वोल्ट वाला जो पॉइंट है यहाँ पर, तो इसको शॉर्ट कर देंगे। माने कि जितना वोल्टेज आपको चाहिए वो पिन जो है यहाँ पर शॉर्ट करना पड़ता है। तो उसी तरह से इस पर हम शॉर्ट कर दिए हैं। अब चलिए इसमें देख रहे हैं शॉर्ट कर दिए यहाँ पर 5 वोल्ट के लिए। तो 5 वोल्ट सप्लाई आपका आउटपुट यहाँ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ सोल्डिंग करने से पहले हम क्या करेंगे कि पहले चेक कर लेंगे 5 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो यहाँ मल्टीमीटर से हम पहले चलिए चेक कर लेते हैं। यहाँ देख रहे हैं 5 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है। अब इस रेड कलर का जो वायर है यहाँ बीच वाला पॉइंट पर हम सोल्डिंग करेंगे। तो चलिए यहाँ देख लेते हैं। यहाँ देख रहे हैं शॉर्ट जो वायर है टच करने के बाद में यहाँ जो इंडिकेटर है सेंसर के पास, तो इंडिकेटर जल रहा है। तो इस वायर को हम क्या करेंगे कि यहाँ बीच वाला पर सोल्डिंग कर लेंगे। सोल्डिंग कर लिए। अब चलिए इसमें हम सप्लाई देकर देखते हैं कि जो बोर्ड है ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। चलिए सीरीज बोर्ड में ही चेक करेंगे हम। चलिए यहाँ देख रहे हैं इंडिकेटर जल गया रेड कलर का। अब चलिए बटन से हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ रेड तो जल रहा है, यहाँ बटन है इसका। चलिए यहाँ से स्टार्ट करके देखते हैं। देख रहे हैं यहाँ बटन जो इंडिकेटर है ब्लू हो गया। अब यहाँ डिस्प्ले पर लाइट चेक करना है। तो डिस्प्ले पर लाइट अभी नहीं आ रहा है, डिस्प्ले पर लाइट नहीं आ रहा है। चलिए हम डिस्प्ले को उठा कर देख लेते हैं। देख रहे हैं डिस्प्ले को उठाने के बाद डिस्प्ले पर किसी प्रकार का कोई लाइट नहीं आ रहा है। तो उसके लिए हमको करना क्या होगा, मल्टीमीटर को 20 वोल्ट डीसी के रेंज में हम रखेंगे। अब यहाँ पर सप्लाई हमको चेक करना है 12 वोल्ट 5 वोल्ट सप्लाई बैक लाइट के लिए जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो यहाँ 12 वोल्ट जा रहा है। उसके बाद यहाँ 3 वोल्ट वो भी ठीक है। तो अब इस बैकलाइट जो बोर्ड है, बैकलाइट बोर्ड को हम चेंज करके देखेंगे। तो यहाँ पर बैकलाइट बोर्ड है। अब चलिए इस लीड को इसमें हम लगाकर चेक करेंगे। उसके बाद में अभी साउंड का प्रॉब्लम है, इसमें साउंड आईसी निकाले हैं, उसके लिए भी सलूशन है। इसी वीडियो में हम आप लोगों को दिखाएंगे। पहले बैक लाइट चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे इस चैनल पर नए हैं और कुछ सीखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, लाइक कर देना और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। चलिए सीरीज बोर्ड में ही चेक करेंगे हम। सीरीज बोर्ड में लगा दिए, यहाँ से हम ऑन करते हैं बटन से। देख रहे हैं ऑन हो गया। डिस्प्ले पर लाइट भी आ चुका है। देख रहे हैं डिस्प्ले पर लाइट भी आ चुका है। अब चलिए इसमें हम जो DTH का लीड है, सेटअप बॉक्स का जो लीड है, वीडियो वाला वीडियो में लगाएंगे, ऑडियो वाला ऑडियो में लगाएंगे। थोड़ा सा देख लेते हैं डिस्प्ले पर जो पिक्चर है चल रहा है कि नहीं चल रहा है। उस साउंड वाला जो समस्या है उसको हम ठीक करेंगे। तो दोस्तों देख रहे हैं पिक्चर भी बिल्कुल सही है, पिक्चर का क्वालिटी भी बिल्कुल सही है। अब इसमें साउंड का समस्या है, इसलिए कि दोनों स्पीकर से साउंड नहीं आ रहा है। साउंड ना आने का कारण है कि इसका जो आईसी है, पहले ही आईसी इसका ख़राब हुआ था। तो आईसी पहले मैंने निकाल दिया, तो ये आईसी जो है मार्केट में नहीं मिला। तो यहाँ पर हम साउंड के लिए एक ऑडियो किट लाए हैं, ऑडियो मॉड्यूल लाए हैं। अब इसका कनेक्शन करना है। तो इसका जब कनेक्शन कर देंगे तो साउंड जो है स्पीकर से आने लगेगा। तो दोस्तों इस ऑडियो मॉड्यूल का कनेक्शन हम कैसे करेंगे इसी वीडियो में आप लोगों को बताएंगे। इस पर देख रहे हैं लेफ़्ट राइट ऑडियो इन के लिए लिखा हुआ है और 5 वोल्ट सप्लाई भी लिखा हुआ है इनपुट के लिए। तो सबसे पहले तो इस पर 5 वोल्ट सप्लाई हमको देना है। तो 5 वोल्ट सप्लाई के लिए एक रेड कलर का एक ब्लैक कलर का वायर सोल्डिंग किए हैं और ब्लैक वाला है तो कहीं पर ग्राउंड से दे देंगे और 5 वोल्ट सप्लाई यहाँ पर दे देंगे जो बीच वाला पॉइंट है।
तो उस पर 5 वोल्ट सप्लाई हम दे देंगे, ये रेड कलर का। अब ब्लैक कलर का ग्राउंड पर दे देंगे, तो यहाँ पर मैंने दे दिया, कनेक्शन कर दिया है। अब दोस्तों स्पीकर का कनेक्शन इस पर करना है। तो स्पीकर का कनेक्शन करने के लिए देख रहे हैं आउट लिखा हुआ है, दो स्पीकर के लिए दोनों साइड यहाँ पॉइंट दिया है, इस पर स्पीकर का कनेक्शन करना है। तो पहले से जो बोर्ड से कनेक्शन किया हुआ था स्पीकर के लिए, दोनों वायर को हम हटा देंगे और उस पर हम दूसरा वायर या वही वायर को हम क्या करेंगे, दोनों साइड इस तरह से स्पीकर का अलग अलग कनेक्शन कर देंगे। अब ये हो गया। अब ऑडियो के लिए हमको करना क्या होगा कि यहाँ ऑडियो इन के लिए देख रहे हैं लिखा हुआ है लेफ़्ट राइट। तो यहाँ जो सेटअप बॉक्स ले जो लीड आता है रेड कलर का वाइट कलर का, तो ये जो है ऑडियो के लिए है और ये जो है दोनों ग्राउंड है। तो हम क्या करेंगे कि इस पर 3 वायर और लेंगे, तो तीनों वायर को इस पर कनेक्शन करना है। तो उसके लिए हम 3 वायर इस पर हम कनेक्शन किए हैं। बीच वाला जो रेड कलर का वायर जो है ग्राउंड के लिए है, ब्लैक वाला ऑडियो के लिए है। तो यहाँ रेड वाला ग्राउंड पर कर दिए हैं, दोनों ऑडियो पर कर दिए हैं लेफ़्ट राइट के लिए। अब यहाँ स्पीकर का जो साउंड के लिए जो मॉड्यूल है वो उसका कनेक्शन रेडी हो चुका है, बैक लाइट के लिए भी रेडी हो चुका है, 5 वोल्ट रेगुलेटर आईसी के लिए भी रेडी हो चुका है। अब चलिए इसमें हम सप्लाई देकर चेक कर लेते हैं साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो दोस्तों देख रहे हैं पिक्चर भी आ रहा है, साउंड भी आ रहा है। तो इसी तरह से आप भी एलईडी टीवी को आप घर बैठे रिपेयर कर लेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो मेरा कैसा रहा आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। अब इसमें जो भी मॉड्यूल हम लगाए हैं आप अपना अनुसार जहाँ भी एडजस्ट करना चाहते हैं, फिट करना चाहते हैं तो फिट कर लेंगे। यहाँ मैंने ऑडियो के लिए स्पीकर के बगल में इसमें रख दिए हैं, सेफ हो गया। अब बैक लाइट के लिए और जो 5 वोल्ट का जो मॉड्यूल है दोनों को मैंने कैबिनेट में फिट कर लिया है। देख रहे हैं जहाँ भी आपको लगे सुविधा अनुसार वहाँ पर फिट कर लेना है। तो इस तरह से फिट कर लेना है। और चलिए इसमें हम डायरेक्ट पैरेलल से सप्लाई देकर चेक कर लेते हैं। चलिए इसमें हम सप्लाई दे दिए, यहाँ से हम ऑन करते हैं। तो यहाँ ऑन कर दिए, देख रहे हैं एलजी लिखा हुआ है और पिक्चर का क्वालिटी भी बिल्कुल सही है, साउंड भी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों आज का वीडियो मेरा कैसा रहा आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों, जय हिंद।